दोस्तों, आपने कभी सोचा है कि अगर कोई अपनी छींक रोकने की कोशिश करेगा तो उस पर क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा। दोस्तों, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जो छींक होती है उसकी स्पीड लगभग 150 से 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार होती है। और इस स्पीड में अगर किसी चीज़ को भी रोका जाता है तो वो बहुत ही नुकसानदायक होता है। दोस्तों, ये हमारे सांस लेने के जो नॉर्मल सांस होती है उससे लगभग 24 गुना ज़्यादा प्रेशर डालेगा। और ये हमारे कानों के ईयर ड्रम को भी बहुत ज़्यादा क्षति पहुंचा सकता है और हमारी आंखों की जो मांसपेशियां हैं उनको भी डैमेज कर सकता है। इसलिए मैं तो ये सलाह दूंगा कि आप ऐसा कभी भी ना करें। आपको जानकारी कैसी लगी? अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करना और लाइक करना ना भूलें।